दुआ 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 दुआ, इसे हम भाप भी लेते हैं। सर्दी जब होती है तो इसे भाप लेते हैं, इसमें कुछ तुलसी डाल देते हैं, मिंट डाल देते हैं, कुछ ना कुछ डाल के इसी में हम सांभर बना के उसमें हम भाप लेते हैं, है ना। साउथ इंडियन सांभर बनाते हैं, नॉर्थ इंडियंस क्या बनाते हैं उसका, कुछ बनाते हो? कड़ी बनाते हो इसमें, कड़ी बना के फिर आप भाप लेते हो। कर मैं तो अंडमान निकोबार का हूँ, तो बहुत ज़्यादा साउथ हूँ, मैं तो उसमें फिश करी पकाता था, उसी में भाप लेते थे। फिश सारी सर्दी निकल गई। हम तो यही करते थे, हम तो यही करते थे।